हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज जोशिंदा बनाते हैं, हमारी दादी बनाते थी। सर्दी के लिए, खांसी के लिए, आंख दर्द के लिए और पेट साफ होने के लिए भी काम आता है। और बना को देखो कैसा होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक छोटा पतीला ले लो, एक गिलास पानी, जीरा 1 स्पून, धनिया 1 स्पून, काली मिर्चा 10, करेपाकु, गुड़, गरम कर दाल को अच्छा नीट से, अदरक कूट को डाल लो, गरम छान ले को पियो। सर्दी को, खांसी को, आंख दर्द को सबको सेहतमंद, पेट साफ होने अल्लाह इसमें बहुत शिफायत रखी। कोशिश कर को देखो इंशाअल्लाह।